बूंदी जिले के केशोराय पाटन से चेतन नामा की रिपोर्ट के अनुसार जिले के केशोराय पाटन के आसपास के गांवों में हो रही लगातार बारिश के कारण गांव जलमग्न हो गया है। पंचायत समिति सदस्य अर्जुन बैरवा ने बताया कि केशोराय पाटन क्षेत्र में लगातार हो रही तेज बारिश से ग्राम इंद्रपुरिया के कई घर जलमग्न हो गए। गांव के मोडूलाल बैरवा, रामप्रसाद बैरवा, आत्माराम, महावीर बैरवा, जयलाल बैरवा, शांतिबाई, सत्यनारायण बैरवा, गोवरीलाल बैरवा, छोटूलाल बैरवा, बद्रीलाल बैरवा सहित अनेक घरों में पानी भर गया, जिसके चलते लोगों की चिंता बढ़ने लगी। गांव वालों को मकानों में आई सीलन से सोना भी दुर्भर हो रहा है। आप असुरक्षित महसूस कर रहे हैं तथा दुर्घटना का भय बना हुआ है, जिससे गांव के कई व्यक्तियों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। मैं पंचायत समिति सदस्य अर्जुन बैरवा, जो कि लगातार क्षेत्र में हो रही बारिश को देखते हुए ग्राम इंद्रपुरा के कई घरों में हुआ जलमग्न। पानी भरने से ग्रामीणों को कई घरों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। साथ ही लगातार बारिश से क्षेत्र के सोयाबीन, उड़द, मूंग, मक्का की फसल गलकर नष्ट हो चुकी है, जिससे किसानों को बड़ी चिंता होने लगी है और साथ ही समस्या का सामना करना पड़ रहा है। तेज बारिश से किसानों को और गांव में कई घरों में जलमग्न हो चुका है, जिसे समस्या का सामना करना पड़ रहा है।